था, उन्होंने जहाँ पर हम 100 रुपया भर रहे थे उसका किया 2100। مگر ویس پرابلم کہ سو بلاک سلمان صاحب سرسی پہ علاقہ زندہ ہیکن یو ای ڈی تھی چاہے آر ایل بی چاہے میونسپلٹی ہوں سارے سب رابطہ کر سلمان صاحب وائس پریزیڈنٹ پر ہمارے یہاں کے اسپیکر تھے سجاد صاحب دیگر میرے ساتھ میری سائڈ بیٹھے ہوئے دوست اور رحمت پور کارپوریشن کے کچھ وارڈ افسر صاحب دونوں ریاض صاحب اور سجاد صاحب باقی دیگر جو رحمت زومہ شہر خاص ٹریڈر اسٹیشن اور باقی ہمارے اسٹاف اس ادارے کے آپ سب کو بھی طرف سے السلام علیکم پہلے تو بہت بہت شکریہ جی آپ نے ہم بلایا یہ ہمارے لیے وزارت خود ایک بڑا اچھے ایکسپیرینس ہے ہمارا ریگولر کمیونٹی انٹریکشن کے مقابلے میں یہ انٹریکشن ڈفرینٹ ہوتا ہے یہ بار بار ہونا چاہیے یہ ہر دن کی بات ہونا چاہیے لیکن یہاں لوگ وزٹ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں چلو پوائنٹ کو بلانا ہے اس کو بلانا ہے پتہ نہیں کیا ہے اب چھوڑ دو اب پریشانی لینی ہے لیکن بیسیکلی پروسیجر اس کا یہی ہے اس میں پالیٹکس کم ہے پروسیجر زیادہ ہے اگر عام آدمی اس کو سمجھے یار سمجھنے کو ہمارے لیے بہت کچھ ہے لیکن ہم بدقسمتی سے جیسے بیم نے کہا کہ ہم سمجھتے نہیں ہیں ہمیں کوئی باہر ہی آ گیا ہمیں مودی جی آئے سمجھانے کے لیے کچھ بات ہے جو ہم کچھ سمجھتی تھی سجا سلمان کے میں اس بات بڑی مانتا لیکن جو آپ کے اپنے لوکل ریپرزینٹیوز ہیں ان سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں وہ بھی کبھی کبھی مس کرتے ہیں کچھ چیزیں مگر یو سی کوآرڈینیشن سے جو یہ یو سی ایس پان میں سمجھو اس آس پر سے کہو یہ پیچھے ایس پان لوکل اسمبلی ہے جیسے آفٹر آل کارپوریٹر آپ ہی نے چلتے ہیں اب کارپوریٹر کا ڈومین بنتا ہے وارڈ کو ساتھ لائے گا اگر مجھے ایسا آئیڈیا ہوتا ہے پورے وارڈ کو میرے کو تو آج خالی آپ نے انوائٹ کیا تھا کہ بھائی آپ آ جائیے آپ بھی بول رہے ہیں اگر آپ نے مجھے پراپرلی انفارم کیا ہوتا تو میں آپ کے سامنے آئی جیسے کہ میں انجینئر ڈرینیج بھی رہتا میں آپ کے سامنے الیکٹرک کے انجینئر بھی رہتا وہ ہوتا ہے آپ کا ایکچوئل میل ملاپ اور میں آپ کو بتا آپ کو 1.5 گھنٹہ بیا دینا ہی دینا ہے اس کے لیے 2 گھنٹے دینے ہی دینے کیونکہ اس مسئلے میں آپ کے اس میٹنگ سے آپ کا مسئلے پوری طرح حل ہو جائے گا تو وہ میرا کارپوریٹر بننے کا ایکچولی ریئلسٹکلی کوئی مطلب بنتا بھی ہے جب ایک عام پارٹی جب ایک پبلک پارٹیسپیشن ہوتی ہے جب عام پارٹیسپیشن ہوتی ہے علاقے کی کارپوریٹر کے ساتھ مسئلے مسائل ہوتے ہیں ٹریڈر بولتا ہے اور میں اس پہ کچھ 10% یا 20% کنٹرول کر پاتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہیں نہ کہیں بورڈ میں پالیٹکس کو چھوڑ کے بھی میں ریئل ایشوز کرا تو اس کے لیے آپ کا شکریہ میں آپ کو پہلے میرا پہلا سجیشن یہی ہوگا کہ آپ یہ میٹنگ رکھیے 15 دن بعد رکھے ایک مہینے بعد رکھیے اس دن ایک بار راستہ ایک نوٹس نکال کے ہم سبھی آفیسرز مجھے پولیس کا بھی پتا پولیس کا اپنا ڈومین ہوتا ہے پولیس کب تک کتنی آتی ہے لیکن ہم سب میں باقی آفیسرز کو لائیں گے اور شاید وہ کسی اور جگہ پہ ہو سکتی ہے وہ میٹنگ کسی اور جگہ سے میٹنگ ہو سکتی ہے تو مجھے لگتا ہے وہ زیادہ بہتر فروٹفل ثابت ہو جائے گی بات کچھ مطلب بھی کریں گے جو یہاں مدعے اٹھائیں گے کلیئرنس کی بات کی گئی وارن صاحب دونوں یہاں ہی ہیں مجھے لگتا ہے کوشش تو یہ کرتے ہوں گے کہ مین پاور کی کمی ہے لیکن جہاں زیادہ ضروری ہے وہاں دیکھ لیں کبھی کبھی ایکسٹرا یو نو وہ سینیٹیشن چارج بھی کیا کرتے تھے اپنے پچھلے زمانے میں آج کا مہینے بتا آج کیا ہے ونٹرس ہے لیکن پھر بھی ایک اسپیشل سینیٹیشن چارج تو ہوتی ہے آپ پرپوزل تو بھیج دیجیے اسپیشل سینیٹیشن چارج کا ہمارا بھی کیا سلسلہ ہے میں یہ ترکیب نہیں کر رہا لیکن اوور آل بدقسمتی ہے نہ میں اس وقت کے جو ابھی باہر ہیں لوگ ان کی تنقید کر رہا ہوں سسٹم کارپوریشن کے چل نہیں رہا ہے وہاں زیادہ فتنہ بازی لڑائی ہے
तो उससे जो आम आदमी पे असर पड़ता है वो ये असर है, वो आम आदमी के घर के चूल्हे पे असर पड़ता है। अब वो कैसे पड़ा चूल्हे पे असर, अभी मुझे यहाँ के भाई साहब कह रहे थे, मैं हैरान हो गया। वो कहते जी बोस दिमाग शहादत पे रेंट तो मिशी मुझे 5 साल, मैं 5 साल रहा हूँ कॉर्पोरेशन में, मगर मैं लाइसेंस जरूरी है, मगर ये कोई किताबें कोई कानून नहीं है। अगर आप में से कोई बंदा कोर्ट जाके कहेगा मुझे ऑर्डर दिखा और ये ऑर्डर वैलिड है कि नहीं, ये टोटल इनवैलिड ऑर्डर है। कॉर्पोरेशन बाजार के खुद यानी यही टाइम पर खर्च और टैक्स वर्ड बने रेंट एस्टिमेट कमेटी, रेंट एस्टिमेट कमेटी में लोकल जो आपके वार्ड अफसर है वो कमेटी के एस्टिमेट करने की है, दुकान है इनका, ये सिस्टम है इनका, ये सिस्टम है यहाँ से ये प्रपोज किया जाता है, वो रिपोर्ट रेंट एस्टिमेट कमेटी में जाएगी। रेंट एस्टिमेट कमेटी जो है वो एग्जीक्यूटिव कमेटी में जाएगी, वो रिपोर्ट एस्टिमेट कमेटी एग्जीक्यूटिव कमेटी को भेजेगी जिसका चेयरमैन मेयर होता है। मेयर सारा देव डूब के प्रपोजल बना के काउंसिल को भेजेगा, काउंसिल डिसाइड करेगा क्या मुझे ये 600 से 6000 करना है कि नहीं, मगर मैं आपसे वसूख से नहीं, मैं आपको खून से देख के देता, ऐसी कोई बात हुई नहीं है म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन। ये दिल किया है पंजाबी साहब का और इसके जॉइंट कमिश्नर का, इसने प्रपोज किया उसने साइन किया आपने 6000 दे दिया, आप समझे। तो ये सिस्टम ही खराब है, ये कोई कानूनी जवाब नहीं है इस रेंट का, क्योंकि मतलब सियासत अपनी जगह, हमने कॉर्पोरेशन में क्या करना है वहां मेरा अच्छा वहां खराब है, लेकिन जो आपके बारी आई है किसी को 6000 देने पड़ रहे हैं ये प्रॉपर प्रोसीजर से नहीं दिए, इसके लिए प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो नहीं किया, और एक साथ 600 से लेके 6000 नहीं किया जा सकता, 600 से लेके 1500 किया जा सकता है, विद द कंडीशन आपको हर 2 साल बाद 20% एनहांसमेंट होगा। ये तरीके होते रहते एनहांसमेंट या वैसे सैनिटेशन फीस के भी जो है वो भी कोई हमने कॉर्पोरेशन में डिसाइड नहीं किया हुआ है। तो मुझे लगता है एमएलए की रिपोर्ट दी है तो कहाँ डिस्कस हुई है, कोई सैनिटेशन की मीटिंग नहीं हुई है, उसके लिए भी आप लोगों ने एक मेमोरेंडम वगैरह देना चाहिए, भैया ये आपने कब किया है हमें कब पता नहीं है, या एक कोर्ट में एक PIL फाइल करना चाहिए, या कोर्ट में एक आदमी केस फाइल करना चाहिए तो अंडर व्हाट ऑर्डर अंडर व्हाट एक्ट इन्होंने किया है, दैट मीन्स कितने घर बचेंगे 6000 रुपए देने से, हम भी अकाउंटेबल हो जाएंगे कि भाई हमने 6000 बढ़ाए कब। किशन भाई एक क्वेश्चन और आवे कि मैं आपको एक चीज से क्या सुना, अगर मेरा कोई वीडियो भी नोट करना चाहे वीडियो नोट कर सकता है, जब ये कॉर्पोरेशन के डोमेन में है ही नहीं तो ये पैसा फिर जाता कहां है, जब कॉर्पोरेशन ने ये बाई कॉर्पोरेशन जनरल काउंसिल ने किया नहीं तो पैसा जाता कहां है, जब ये लीगल तरीके से पैसे नहीं लिए जाते। तो ये भी ऐसी चीज है जिसमें आपको थोड़ा आगे आना पड़ेगा, जिसमें आपको शायद कोर्ट में भी एक आधी एप्लीकेशन देनी पड़ेगी, आप कंसर्न कॉर्पोरेट को दे दीजिए, हम आपका मसला रेस करेंगे आपके जो इश्यूज है। बाकी स्ट्रीट लाइट्स की वो मेरा डोमेन है, वो दे सकता हूँ, मैं खाली ये कह सकता हूँ कि मैं उनको 20 या 25 लाइटें शहर खास वालों को जो यहाँ का ट्रेजर बॉडी है इनको हम 25 लाइटें दे देंगे, ठीक है, ये अपनी मर्जी से लगवा देंगे, हम इंजीनियर को बोलेंगे, इलेक्ट्रिक इंजीनियर को बोलेंगे भाई जहाँ जहाँ से ये बोलेंगे 25 लाइटें आपको लगा, रखेंगे जो आपका अगर आपको लगता है 50 से 2 ग्राम मुझे 3 ग्राम हम उसके लिए 5 या 7 लाख या 8 लाख रुपए रखेंगे, ठीक है, वो हम आपके डिस्पोजल पर ही रखेंगे, आप ही हमें नाम दे दीजिए उन्हीं नाम के हम ये टेंडर अप्रोच करवाएंगे आने वाले दिनों में, फिर वो बेशक फरवरी में या मार्च में काम स्टार्ट हो जाए, लेकिन टेंडरिंग अभी हो जाएगी, प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, मगर आपने जो है इश्यूज क्रिएट किए हुए आप मुझे 8-10 लाख रुपए के एस्टिमेट का दे दीजिए, मैं जी भी बात करूंगा यहाँ आप बताइए किसके बाद बट बेटर इसकी, ये तो खैर ये दो चीजें आपने की जो मेरे हाथ में चाहिए, लेकिन आप एक ऐसे मीटिंग बुलाइए जो उसको हम सिविल सोसाइटी में कहते हैं पुराने जमाने में जो आजकल नहीं होता है, सिविल सोसाइटी में खाली ये शहरी विकास का ही चक्कर नहीं रहेगा, उसमें बाकी लोग भी आ जाएंगे तो कुछ और इश्यूज रेज हो जाएंगे, उसमें हम देखेंगे जितने ज्यादा से ज्यादा अफसर साहिबान आ सकते हैं सरकारी लोग आ सकते हैं तो हम आपके पास लाएंगे और आपके जो दाद गुजार है वो दूर करने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह कि कुछ बातें जो मैंने आपको यहाँ कही हैं। Thank you.
उम्मीद करता हूँ जो कुछ बातें मैंने यहाँ कही है मैं आया हूँ पूरा खराब करूंगा, चाहे वो लेंस को लेकर लाइट्स को लेके हो और जो नेक्स्ट मीटिंग हमारी होगी उसमें मैं इंश्योर करूंगा कि उसमें हम सारे ऑफिसर्स पार्टिसिपेट करें और आपके जो मेमोरेंडम होंगे वो डिप्टी कमिश्नर तक या गवर्नर के गवर्नर इंतजामिया के बड़े अफसर तक पहुंचे, तो उसके लिए आपको भी थोड़ी मेहनत करनी है, आपकी ऑर्गेनाइजेशन की ऑफिसर्स से मेहनत करनी है, ऋषि साहब है, लालपुरी साहब है, इनका भी सपोर्ट चाहिए। मेरी तरफ से आप इंश्योर हो जाइए, चाहे वो सोशल मीडिया पर रखते हैं या चाहे फिर वो क्या बोलते हैं इसको प्रिंट मीडिया में, आपकी ग्रीवेंसेस को मैं इंशाल्लाह अच्छे से हाईलाइट करूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मे सख दौद बह पक बमारे कर बहुत पक कि मैंने खाली ये कहा कि ये इलीगल है इन टर्म्स ऑफ अप्रोच जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने अपना है। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जनरल काउंसिल ने कोई भी इतना रेज नहीं किया हुआ है, जहां किसी दुकानदार का किराया 600 था और वो 6000 हो गया है, वैसे ही सैनिटेशन में अगर किसी को 300 देने थे वो 3000 हो गए। ये एक जनरल काउंसिल की ऐसी कोई मीटिंग नहीं, इसका एक प्रोसीजर है, वार्ड ऑफिसर साहिबान अपनी रिपोर्ट भेजते हैं, उसके बाद जब दुकानों की बात आती है रेंट एस्टिमेट कमेटी बनती है, रेंट एस्टिमेट कमेटी की रिपोर्ट एग्जीक्यूटिव कमेटी को सबमिट होती है और वो एग्जीक्यूटिव कमेटी की रिपोर्ट जनरल काउंसिल ओके करता है, अगर काउंसिल ने ओके की तो रेंट बढ़ जाएगी। अभी तक ये प्रोसीजर फॉलो नहीं किया गया, दैट मीन्स ये इलीगल है। तो जब हमने तो कोई ऐसा पास नहीं किया, मैं भी 2 साल से कॉरपोरेटर हूँ, हमने कोई ऐसा कानून पास नहीं किया म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में जहाँ 40 गुना या 50 गुना एक साथ ही जो दुकानदार की जो ये जो सैनिटेशन फीस है वो तो इतनी हाइक, इमीडिएट हाइक, इतनी बड़ी हाइक एक हो भी नहीं सकती है, ये कोई प्रोसीजर ही नहीं है। ये मैं तो कहूँगा ये सॉर्ट ऑफ धांधली है, लेकिन ये एडॉप्ट प्रोसीजर का एडॉप्ट नहीं किया गया हुआ है। मैं ये टेकअप करूँगा कमिश्नर साहब के साथ खास तौर पे इमीडिएटली आने वाले 2 दिन में, जैसे वो ऑफिस में होते हैं, मैं इनसे यहाँ शहर खास ट्रेड एसोसिएशन के जितने भी यहाँ के बसपुरा इलाके से हमारे ऑफिस बियर्स हैं इनसे बात करके पूरी डिटेलिंग लेके मैं इनसे ये दोबारा वादा करता हूँ कि ये जहाँ अगर गलत हुआ है वो हम ठीक करेंगे इंशाल्लाह। तो वो तो आप देखिए, इसमें ट्रेडर्स कुछ नहीं कर सकते बेचारे, ट्रेडर्स का यही है कि उनके अच्छे रिप्रेजेंटेटिव मिले उनको और अच्छी एडमिनिस्ट्रेशन मिले, चाहे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के यहाँ मुलाजमीन हैं या इंजीनियर्स हैं या वार्ड अफसर साहिबान, वो काम करे, काउंसलर्स काम अच्छा करे, उनके ट्रेडर्स का क्या है, ट्रेडर्स तो अपना काम करेंगे। हाँ, ये फीस का जहाँ तक एनहेंसमेंट का सवाल है, ये गलत हुआ है, मुझे लगता है कि हम ये टेकअप करेंगे और इंशाल्लाह जल्द से जल्द। SMC का जो डोमेन है वो सैनिटेशन को लेके है, अगर कुछ इसमें कुछ इश्यूज़ हैं तो हम बात करेंगे इस बारे में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की अथॉरिटी। मैंने आपको एश्योर किया हुआ है मैं कमिश्नर साहब से बात कर लूँगा इस बारे में, कार्रवाई कमिश्नर साहब को करनी है और हाउसिंग डिपार्टमेंट को करनी है। मैं किसी को इल्ज़ाम तलाशी नहीं करूँगा, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा अभी यहाँ इस मीटिंग में भी बात चली थी कि अगर कॉम्प्लेक्स बनते हैं ये अच्छी बात है, डेवलपमेंट है, लेकिन बेसिक नॉर्म मेंटेन होने चाहिए, किसी दूसरे को परेशानी नहीं होनी चाहिए और जो पार्किंग जो फैसिलिटी है वो नए बिल्डिंग्स में होनी चाहिए, चाहे वो 3 मंजिला घर ही क्यों ना बने, तो ये सब चीज़ें मेंटेन होनी चाहिए, हमें कोई परहेज़ नहीं है कॉम्प्लेक्स बने या ना बने, अच्छी बात है कॉम्प्लेक्स बनते हैं, स्पेसेस बनती है, बिजनेस किया जा सकता है, रेवेन्यू आ सकता है कॉरपोरेशन को भी, लोगों को भी नई चीज़ें मिलेंगी, लेकिन इलीगल नहीं होना चाहिए और इंश्योर करना चाहिए कि वो नॉर्म्स मेंटेन कर पाए। थैंक यू। सबसे पहले शुक्रिया आप लोगों का कि आप यहाँ पर आए, हमारी दावत पर आए, बहुत कम वक्त में हमने आपको ये दावत दी, और उसके बाद हम शुक्रिया करेंगे जो हमने जिन मेहमानों को हमने यहाँ पर बुलाया था
और ख़ास तौर पर जो इस रेस्टोरेंट के ऑनर हैं मिस्टर बिलाल साहब, उनका भी नूर बेकरी एंड फास्ट फूड्स के नाम से इनका यहाँ पर ये रेस्टोरेंट है। उन्होंने हमें यहाँ पर जगह प्रोवाइड की, उसके लिए उनका भी हम बहुत ही दिल से शुक्रिया करते हैं। ये इवेंट आज था कि जो ये इलाही बाग वसपरा और सोरा जहाँ पर ट्रेड रिलेटेड जितने भी इशू थे उनको डिस्कस करना था, उसके लिए हमने जो कंसर्न अथॉरिटीज़ थी श्रीनगर म्यूनसिपलिटी के कुछ अफसर उनको बुलाया था, पुलिस को हमने मदद किया था और हमने किया था जो यहाँ के कॉरपोरेटर्स है काउंसलर्स हैं उनमें सलमान साहब यहाँ आए थे, उनको हमने यहाँ पर दावत दी। सब ट्रेडर्स ने अपनी जेन्युइन डिमांड्स उनके सामने रखी और जो मेन डिमांड्स थी वो यहाँ की ड्रेनेज थी, स्ट्रीट लाइट्स थी और रोड्स के बारे में थी और यहाँ पर एक डिवाइडर लगा हुआ हमें बीच 90 फीट रोड के, उसको हटाने का मुतालबा हमने किया और ड्रेनेज एक तो नई कंस्ट्रक्शन और जो ओल्ड एग्जिस्टिंग ड्रेनेज है उसकी क्लीनिंग के लिए हमने इनको यहाँ पर दावत दी थी। वो सामने हमने इनके सारे मुद्दे सामने रखे और इन्होंने बाद में म्यूनसिपल अफसरान ने और कॉरपोरेटर ने भी आश्वासन दिया कि हम इंशाल्लाह ये सारी प्रॉब्लम्स आपकी विद इन डेज